वासकासव एक आयुर्वेदिक औषधि जो मुफ्त उपलब्ध है आयुष विभाग की सभी डिस्पेंसरी के ऊपर। तो चलिए बात करते हैं इसके इंग्रेडिएंट और फायदों के बारे में। तो इसके इंग्रेडिएंट आप देख पाएंगे, इसके अंदर है वसाका जिसको अड़ूसा बोला जाता है, जो कि खांसी के लिए प्रयोग में लाया जाता है। इसके अंदर है गुड़, इसके अंदर है धातकी जो कफ दोष का निवारण करती है। इसके अंदर है दालचीनी, इसके अंदर है इलायची, तेजपत्ता, केसर, सूठी और पीपली। अगर फायदों की बात करें तो जो वासकासव है दोस्तों, ये बहुत ही बढ़िया कार्य करती है खांसी में। तो आप भी इसका प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन डॉक्टर की सलाह से।